यार भाई अभी हम निकल रहे हैं हुंजा से। मेहमान हमारे सारे बैठ गए हैं कोच के अंदर। तो क्या प्लान है आज का हमारा जो टूर है? अभी हम जा रहे हैं अत्ताबाद झील पे और वहाँ से ऊपर एक हाइकिंग प्लेस है, उसका नाम है बसकोची टॉप। तो वहाँ ऊपर जाएंगे, वो हाइक तकरीबन 1 घंटे की है। उसके बाद फिर हम वहाँ से वापस आएंगे नीचे अत्ताबाद झील और फिर वहाँ से हुसैनी सस्पेंशन ब्रिज है उस पर जाएंगे और फिर उसके बाद हम इंशाल्लाह आगे पसरू ग्लेशियर पे एक ब्रेक लगाएंगे और रेनबो ब्रिज पे और फिर उसके बाद सुस तक जाएंगे और अगर आगे पंजाब पास बॉर्डर खुला हुआ तो वहाँ तक इंशाल्लाह जाएंगे और फिर वापसी पे हम औरत लेक कवर करके वापस आएंगे। पता भी आज का जो दिन है मेरा ख्याल बहुत ज़्यादा इंटरेस्टिंग, बहुत ज़्यादा एंजॉय वाला है ना। जी जी जी, बहुत ज़बरदस्त दिन है क्योंकि हम स्टार्टिंग से ही जो व्यूज़ देखेंगे दोनों तरफ बड़े बड़े 7,000 8,000 के पहाड़ हमारे होंगे और दरमियान में इंडस रिवर गुजर रहा है, ग्लेशियर्स होंगे, तो बड़ा मज़ा आएगा आज। ठीक है जी, मिलते हैं नेक्स्ट टाइम। A big landslide and earthquake in this region, due to which the big glacier at upside of Upper Hunza it come down, and it took like 2 years to formate this lake. It is more than 40 kilometers long, like, and there was a village as well. it was a complete Attabad. village. Its name was Shishkat. It's still some people are like living in this area and that area, but now they make all hotels and commercial area and cafes. And it was very terrific, you can say very horrifying moments when it was sliding. People don't want to come outside of that place and they want to live there, and there was a sliding coming and glacier was dying. So now what is the source of water? वही ग्लेशियर ओके ग्लेशियर ने ब्लॉकेज किया और वो पूरा ये अब ग्लेशियर से सारा हाँ ग्लेशियर वाटर है। Everyone! Are you excited? Yeah! So where we are going? Hiking! Where? Yes. So which direction? Right side. Not right side, left side. Left side. Okay, so we are going to Basuti. So we are going towards Basuti. It's almost 45 minutes to 1 hour of hiking. जी अत्ताबाद झील, ये नीचे सारी अत्ताबाद झील है। बहुत प्यारा व्यू है। ये हमारा टूर जा रहा है ऊपर हाइकिंग के लिए। ये देखिए मेरे टीम मेंबर जा रहे हैं अभी। तो ये बहुत बड़े बड़े पहाड़ हैं यहाँ पे। ये जा रहा है हमारा टूर हाइकिंग के लिए। मैं भी अभी ज्वाइन करूँगा इन्हें और फिर इंशाल्लाह आगे जाके भी होती है आपसे मुलाकात। बुरा हाल है सांस से। ये पैदल ट्रैक है, हम जाएंगे ऊपर टॉप पे। बहुत डिफ़िकल्ट रास्ता है।
हाइकिंग ट्रैक पे हम लोग टूर जा रहा है हाइकिंग पे। कुछ फैमिलीज नीचे रह गई हैं जिनके साथ छोटे बच्चे थे, कुछ लोग हैं अभी भी हमारे साथ, कुछ फॉरेनर्स हैं, ये भी जा रही हैं ऊपर। अभी हम, ये ट्रैक है पूरा, हम जाएंगे उस टॉप पे। बहुत ज़बरदस्त हाइकिंग है और बहुत डिफ़िकल्ट भी है। इसके बराबर में नीचे ये है अत्ताबाद झील। अत्ताबाद झील के ऊपर की ये ट्रैक है, हाइकिंग ट्रैक है, ये पूरा ट्रैक है, ये है टॉप। I am good. शाबाश शाबाश, इजी वे, शाबाश, गो गो। ताहिर भाई, सर कैसा जा रहा है हाइकिंग? यार हाइकिंग बहुत ज़बरदस्त, बहुत डिफ़िकल्ट, बुरा हाल है सब लोगों का, लेकिन हम तो करते रहते हैं, इसलिए हमारे लिए कुछ आसानी भी है। लेकिन मज़ा आ गया आज के ग्रुप के साथ हाइकिंग करने का भी, सफ़र करने का भी। बहुत ज़बरदस्त, अमेजिंग, वंडरफुल व्यू, वंडरफुल। मैं कह रहा हूँ कि क्या देखने के लायक है। मैं चाहूँगा जो मेरे दोस्त अहबाब हमारे साथ आना चाहते हैं वो आएँ और इस व्यू को देखें। अगर ये नहीं देखा तो मैं कहता हूँ कुछ भी नहीं देखा। बहुत ज़बरदस्त व्यू है, बहुत ज़बरदस्त टीम है आप लोगों के पास, आप लोगों को एंजॉय करवाने के लिए, सैर करवाने के लिए और पाकिस्तान पूरा जो है वो दिखाने के लिए। ज़बरदस्त। और ये आ रहे हैं टीम मेंबर शाकर भाई जो कराची से आए हुए हैं फैमिली के साथ, माशाल्लाह बहुत ज़बरदस्त कपल। और शाकर भाई पहुँचे हैं, क्या फील कर रहे हैं सर? So beautiful, sir. Amazing view. कैसा व्यू लग रहा है Mind-blowing. आपको? व्यू तो जो है आप बताएं, हाइकिंग में एंजॉय कर रहे हैं कि नहीं कर रहे? Very amazing. अच्छा जी, Your service is too good. Thank It's a little bit difficult, but view is mind-blowing. थैंक यू सर, थैंक यू सो मच। ये है मोशियम भाई, हमारे टूर मेंबर हैं। हेलो मोशियम, कैसे हो? ठीक, बहुत अच्छा। थके तो नहीं हैं आप? थके तो हैं लेकिन एंजॉय भी कर रहे हैं कि नहीं कर रहे? और व्यू कैसा है आप बताएं ज़रा? बहुत आला, अमेजिंग है कि नहीं? बहुत आला। टूर को कैसे एंजॉय कर रहे हैं आप? बस बहुत मज़ा आ रहा है। अच्छा हाँ जी, चलें ठीक बहुत है। बहुत साहब अमर साहब, डॉक्टर साहब कैसा फील कर रहे हैं? अच्छा फील कर रहा हूँ। अच्छा जी, थके तो नहीं हैं आप? थके नहीं, डिहाइड्रेशन हो गई थोड़ी। डिहाइड्रेशन होगी। और व्यू जहाँ तक आप पहुँचे हैं, व्यू कैसा है यहाँ पे? व्यू मजे का। अच्छा जी, मज़ा आया ऊपर आने का? थकावट दूर हुई है या नहीं हुई आपकी? थकावट जितना दूर नहीं हुई लेकिन मजा आया। मज़ा आ रहा है आपको। और बाकी जो है क्या फील कर रहे हैं आप ग्रुप के साथ यहाँ पे ट्रैवल करना, हाइकिंग करना, व्यूज़ का? ग्रुप अच्छा है, कोऑपरेटिव है, वरना बंदे आगे भाग जाते हैं, आप किसी पीछे भाग जाते हैं वापस। जी जी कहते हैं कि ऑपरेशन अच्छा चल रहा है। ठीक है डॉक्टर, थैंक यू जी। अल्लाहबाद झील है, झील के ऊपर अगर आप देखें तो ये कौन जो बनी हुई हैं पहाड़ियों की, व्यू बर्फ़ से ढकी हुई हैं, बहुत ज़बरदस्त व्यू है। और ये पहाड़ आप देखें बहुत हाइटेड है, और ये जो है ना पैदल ट्रैक है ऊपर का, हाइकिंग है। तो मैं चाहूँगा जो मेरे दोस्त अहबाब, मेरे रहीम यार ख़ान सादकाबाद से हैं, जो अभी हमने नया वहाँ से इनिशिएटिव लिया है, हमारा नया ऑफिस वहाँ पे बना हुआ है, तो आप हमें खिदमत का मौका दें, हम आपको घुमाएंगे पूरा पाकिस्तान, इस तरह के व्यूज़, इस तरह के पॉइंट्स, इस तरह की हाइकिंग, ईच एंड एवरीथिंग। आप लोग जुड़े रहिए हमारे साथ। गाइस पहुँचे हम आखिरकार टॉप पॉइंट के ऊपर। हाइकिंग के बाद ये टॉप पॉइंट है, बहुत ज़बरदस्त व्यू है यहाँ से। नीचे अत्ताबाद लेक, वेरी वंडरफुल व्यू।
माशाल्लाह से बहुत इंजॉय कर रहे हैं। आप लोगों ने जो टूर अरेंज किया है और आप लोगों की टीम के साथ बहुत मज़ा आ रहा है। और ये हम स्नो लेपर्ड ट्रैक पे आए हैं ऊपर। मेरी बैक पे आप देख रहे हैं अत्ताबाद लेक है, बहुत खूबसूरत। यहाँ से जो उसका व्यू आता है वो आपको नीचे से कहीं से नहीं मिलेगा, और यहाँ आप आके इसको प्योरली इसकी व्यूज़ को एंजॉय कर सकते हैं। तो लाजमी आइए आप। तो गाइस ये है नीचे अत्ताबाद लेक। अत्ताबाद लेक के साथ ये नीचे रोड जा रहा है। रोड के साथ नीचे आपको टनल्स भी नज़र आ रहे हैं, बहुत बड़े बड़े, साथ में पहाड़ों का सिलसिला नज़र आ रहा है। तो अभी हम थे हाइकिंग पे, हाइकिंग से अभी हम आए हैं वापस, नीचे जा रहे हैं। ये देखें, ये हमारे सारे मेहमान नीचे जा रहे हैं। तो ये हाइकिंग थी, ऊपर का व्यू बहुत ज़बरदस्त, बहुत नाइस। मैं कहता हूँ अत्ताबाद झील तो लोगों ने देखी होगी, लेकिन जो ये टॉप व्यू है, ऐसा नज़ारा आपको नीचे कहीं से नज़र नहीं आ सकता इसका। ये देखें जी, हमारे मेंबर्स हाइक के बाद जा रहे हैं वापस। कुछ लोग नीचे हैं, शाकिर भाई यहाँ पे खड़े हुए हैं। तो कुछ लोग जो है अभी ये आ रहे हैं ऊपर से, टॉप से। तो ये थी हमारी आज की हाइकिंग जो हमारे ग्रुप ने अरेंज की हुई थी। बहुत ज़बरदस्त व्यू ऊपर से। अभी आगे भी हम आप लोगों को इसी तरह के बहुत से व्यू दिखाएंगे। हमारा ग्रुप माशाल्लाह बहुत इंजॉय कर रहा है। तो मैं चाहूँगा कि जो लोग और भी हमें ज्वाइन करना चाहते हैं वो भी आए हमारे ग्रुप के साथ, और ऐसे ही इंजॉय करें अपनी लाइफ को।